नमस्कार मित्रों। बदलते हुए मौसम में सबसे पहली जो बीमारी होती है वो क्या होती है? हमारा गला खराब होना, हमें सर्दी जुकाम हो जाना। तो अब मामूली से सर्दी जुकाम पर ज़्यादातर लोग तो यही सोचते हैं कि दवाइयाँ ना लें, क्योंकि अंग्रेजी दवाइयाँ या एलोपैथिक दवाइयाँ जो ली जाती हैं उनसे साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा होते हैं और उनका जो रोग पर असर होता है वो कम होता है। अगर एक रोग ठीक हो जाता है तो दूसरा रोग हो जाता है। तो इसलिए हम ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि अपने आयुर्वेद से ही कुछ चुनिंदा दवाइयाँ लें, जो कि हमारे शरीर में उस बीमारी यानी कि उस रोग को तो खत्म करे, साथ में हमारे शरीर के लिए भी फायदेमंद हो। तो दोस्तों, हमारे पास है हमदर्द की सुआलिन। आप में से अधिकतर इसको जानते भी होंगे। इसमें 3 प्राकृतिक जड़ी बूटी प्रयोग की गई है: तुलसी, बांस और मुलैठी। तीनों ही जड़ी बूटियां बहुत ही गुणकारी लाभ रखती हैं। अगर आपके गले में दर्द है, खांसी जुकाम बहुत ज़्यादा हो गया है, तो आप इसका जरूर उपयोग करें। आप दिन में 3 टाइम 2-2 गोलियां चूस भी सकते हैं। इसकी गोलियां मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखिए दोस्तों, ये इस तरह की गोलियां हैं इसकी। आप इस पे लिखा गया है, इस पे इन्होंने इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, या तो आप 2 गोलियां लें 3 टाइम, और अगर आपको ज़्यादा ही जुकाम की, खांसी की या ठंड की प्रॉब्लम है तो आप पौना कप पानी बिल्कुल उबाल लें। ठीक है, यानी कि 1 कप से थोड़ा कम रखें पानी को और उसको बिल्कुल उबाल लें। उसमें आप 4 गोलियां स्वालिन की डाल दें और उसको अच्छी तरह घोल कर वो एक काढ़े की तरह बन जाएगा। उसको आप पिए और उसी टाइम सो जाएं, और वो एक ही बार में सुबह तक आपके जुकाम को, आपकी खांसी को, जो ठंड लगी हुई है वो एकदम ठीक हो जाएगी। दोस्तों, ये बिल्कुल आजमाई हुई है, हम इसको ही यूज करते हैं और इसके बहुत जबरदस्त फायदे जो हैं वो हमने आपको बताए हैं। यानी कि ये एक ऐसी दवाई है जिसका यूज आप बेधड़क कर सकते हैं। इसमें कोई साइड इफेक्ट है नहीं, क्योंकि ये एकदम नेचुरल और आयुर्वेदिक है। ये देखिए दोस्तों, इसमें आप देख सकते हैं तुलसी है, मुलट्ठी है और बांस है। इन तीनों के ही प्राकृतिक गुण इन गोलियों में इन्होंने दिए हैं। स्वालिन केवल मात्र 60 रुपये की ये पूरी शीशी है, जिसमें लगभग 60 टैबलेट भी हैं।